अगर हम अवैध है तो हमारा दिया गया एक वोट एक मत वो भी अवैध है, और जिनको हम लोग बना रहे हैं वो भी अवैध है सर। बुलडोजर आतंक की पीड़ित एक महिला ने कहा कि अगर हम अवैध हैं, जिस जमीन पर हम रह रहे हैं वो भी अवैध है, तो हमारी वोटर आईडी भी अवैध है, हमारा एक एक वोट भी अवैध है और हमारे वोट से बने विधायक, सांसद और सरकार सभी अवैध हैं। महिला कह रही है कि बिजली का बिल, हाउस टैक्स, निगम टैक्स सब कुछ हमसे लिया गया, अब सब कुछ अवैध कर दिया गया है। बुलडोजर कार्रवाई से कभी इंसाफ नहीं हो सकता, बल्कि ये बुलडोजर सत्ता के अहंकार का प्रतीक होता है। लखनऊ के अकबर नगर में मुसलमानों समेत 1800 परिवारों के घरों को तोड़ दिया गया। जिसे घर को बनाने में पीढ़ियां लग जाती हैं, उसको सरकारें एक पल में अतिक्रमण के नाम पर तबाह कर देती हैं।